बिल्लियों को कभी नहीं मारना चाहिए क्योंकि बिल्लियां घर की नहुसत को भगा देती हैं। जो इंसान बिल्ली को तंग करता है या बेवजह मारता है तो वह बिल्ली उस इंसान के लिए बद्दुआ करती है। ऐसे व्यक्ति के घर का रिस्क तंग होने लगता है और आने वाली दुआएं पूरी नहीं होती और वह अलग अलग परेशानियों में फंस जाता है। जो इंसान बिल्ली को खाना खिलाता है अल्लाह ताला उसे जिस्मानी बीमारियों से अपनी पनाह में रखता है। जो इंसान बिल्ली को दूध पिलाता है उसके रिस्क में जितनी भी रुकावटें होती हैं वह सब खत्म हो जाती हैं और आने वाले समय में वह रिज्क और सफर में खुशहाली देखता है। लेकिन जो इंसान बिल्ली को देखकर उसे तंग करता है या सोई हुई बिल्ली